रेलवे एग्जाम ग्रुप डी 2022 में जो प्रत्येक शिफ्ट में मैथ के विभिन्न विभिन्न टॉपिक से जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उसी को कंटिन्यू करते हुए मित्रों टुडे सिंप्लीफिकेशन के सबसे अहम और सेलेक्टेड जो कि विभिन्न शिफ्टों में पूछे गए उन प्रश्नों पर आधारित है टुडे की वीडियो। तो प्रश्न है आपका दिया हुआ है 0.321 इंटू 0.321 माइनस 0.179 इंटू 0.179 अपॉन 0.321 माइनस 0.79। तो ये प्रश्न दिया हुआ है और इस तरह के सिंप्लीफिकेशन के प्रश्न अधिकतर बन रहे हैं जो प्रत्येक शिफ्ट में 2 से 3 बन रहे हैं। कंप्लीट वीडियो पाने के लिए, कंप्लीट सॉल्यूशन के लिए मित्रों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।